ভারত তথা বাংলা প্রতিটি কোণে শ্রমিকদের কাজের নিরিখে তাদের পর্যাপ্ত পারিশ্রমিক কিংবা কাজ কোনো কিছু থেকে যেন বাদ না পড়ে শ্রমিক স্বার্থে কাজ করার শপথ নিয়ে এগিয়ে চলেছে বিকশিত ভারত সংকল্প সংস্থান পঁচিশে নভেম্বর কলকাতা প্রেস ক্লাবে সাংবাদিকদের মুখোমুখি হয়ে সংগঠনের জাতীয় ফাউন্ডার প্রেসিডেন্ট ডাক্তার মহেশ শর্মা জানান প্রতিটি শ্রমিকের সুযোগ সুবিধা দাবি দেওয়া নিয়ে তারা সর্বদাই সরব তাই কোন শ্রমিক স্বার্থে তারা তাদের সাংগঠনিক ভূমিকা নিয়ে কাজ করে থাকেন তিনি তার বক্তব্যে শ্রমিক স্বার্থ নিয়ে কথা বলেন পাশাপাশি উপস্থিত ছিলেন সংগঠনের ফাউন্ডার সদস্য কল্পতরু ভট্টাচার্য সহ ভারতীয় জনতা মজদুর মঞ্চের বাংলার সভাপতি পশুপতি মণ্ডল দমদম ডিস্ট্রিক্টের সভাপতি ইপসিতা ভট্টাচার্য সহ প্রমুখ विशिष्ट जो ने पश्चिमी बंगाल में हम लोग पूरे बंगाल के श्रमिक इकट्ठे हुए और विकसित भारत के निर्माण में श्रमिकों की भूमिका इस विषय पर विकसित भारत संकल्प संस्थान और भारतीय जनता मजदूर मंच के नेतृत्व में एक राष्ट्रीय स्तर का श्रमिक सम्मेलन हुआ बंगाल के प्रत्येक कोने कोने से श्रमिक आए और श्रमिकों ने यह विश्वास दिलाया कि जिस प्रकार से भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी विकसित भारत का स्वप्न लेकर चल रहे हैं भारत का श्रमिक भी कंधे से कंधा मिला कर उनका सहयोग देगा और पश्चिमी बंगाल में भारतीय जनता मजदूर मंच जो है वो माननीय प्रधानमंत्री जी को मजबूत करेगा छब्बीस में यहाँ बंगाल की सरकार लाने में भी पूरा सहयोग देगा पिछली बार भी देखा गया देखिए जब समाज में कई प्रकार की परेशानियां आती हैं तो उन परेशानियों के बाद समाज जागृत होता है बंगाल में आतंक की इंतहा हो गई है और यह रात बदलनी चाहिए यह राज बदलना चाहिए ऐसी आवाज दूर दूर कोने कोनों से आने लगी है और श्रमिक अपने अधिकारों की चिंता के लिए अपने अधिकारों की मांग के लिए आगे बढ़ रहा है एक आम आदमी भी केवल श्रमिक ही नहीं बाकी सब में भी मैं अलग, अलग अलग लोगों से मिलता हूँ विकसित भारत संकल्प संस्थान के कारण मैं यहाँ के पद्मश्री लोगों से मिला उद्योगपतियों से मिला व्यापारियों से मिला और सबने कहा इस बार वातावरण अच्छा है इस बार 2026 में बड़ा चमत्कार होने वाला है भारत तो के मूलभूत संसाधनों पर भारतीय लोगों का अधिकार है जो दस साल पहले पचास साल पहले चालीस साल पहले आ गए और भारत के किसी व्यक्ति को घबराने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि नागरिकता नहीं छीन रहा है वो केवल ऐसे लोगों को यहां से बेदखल करने की कार्य योजना है जो अनावश्यक रूप से इस भारत के लोगों के अधिकारों को छीनने के लिए यहां पर आए हुए हैं के कारण कई राज्यों में छटनी हुई है यहां बंगाल में भी एक बड़ी छटनी होने वाली है जो भयभीत हो रहे हैं भाग रहे हैं दाए बाएं क्यों भाग रहे हैं जरा विचार कीजिए वो सिर्फ इसलिए भाग रहे हैं क्योंकि वो अवैध है गलत है राजकुमार दासो न्यूज बांग्ला कोलकाता